हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर तनवीर जयपुर से। तो आज मैं एक न्यूज़ देख रहा था और बड़ा सोचने में मजबूर कर दिया उस न्यूज़ ने मुझे कि अभी पोल्ट्री उद्योग को, यानी कि जो अंडा और चिकन वाला जो उद्योग है, उसको बहुत नुकसान हुआ। क्यों नुकसान हुआ? बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस। भ्रांति ये फैलाई गई सोशल मीडिया के थ्रू कि कोरोना वायरस का एक फैलाने का एक बहुत मुख्य कारण अंडे और चिकन भी हैं, जिस जिस कारण से लोगों ने इसको खरीदना ऑलमोस्ट कम कर दिया है, बंद सा कर दिया है, जिसकी वजह से बहुत नुकसान हुआ पोल्ट्री उद्योग को। लेकिन अगर हम फैक्ट की बात करें, सच्चाई की बात करें, तो कोई भी चीज जब अच्छी तरह से पका के खाई जाती है, पकाने का मतलब हो गया उसको बॉइलिंग स्टेट पे लेके जाना, बॉइलिंग पॉइंट पे लेके जाना। बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? 100 डिग्री सेंटीग्रेड। यानी कि जब आप चिकन को या अंडे को उबालते हैं और पकाते हैं तो आप एक्चुअली आप 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे जाते हो। जब और ऑब्वियसली जब आप 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे जाते हो तो उसके जितने भी बैक्टीरियाज हैं, वायरसेस हैं, फंगाई है, पैरासाइट्स हैं, सब वैसे ही नष्ट हो जाते हैं। और हमने पिछली वीडियो में भी एक बात कही थी, शेयर की थी आप लोगों से कि 28 डिग्री सेंटीग्रेड पे तो वैसे भी वायरस मर जाता है या नष्ट हो जाता है। तो हम ये कहेंगे जब आप 100 डिग्री पे पका ही रहे हो तो सेफेस्ट फूड हो गया। एक बात। दूसरी बात है, अगर दूसरी चीजों की बात करें, जैसे मैं एक सिंपल सा उदाहरण देता हूं आपको, गोभी। गोभी में हम लोग कहते हैं कि न्यूरोसिटोसार्कोसिस। वैसे तो ये जो पोर्क्स है उससे भी आता है और एक गोभी से भी आ सकता है। तो गोभी को भी अगर आप नहीं पकाओगे तो उसमें भी आप न्यूरोसिटोसार्कोसिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक। दूसरा, पानी, सिंपल सा पानी। पानी अगर आप उबाल के नहीं पीते हो, कॉन्टामिनेटेड पानी पीते हो, तो आपको कोलेरा होने के चांस है। यानी कि हर चीज को पका के उबाल के खाओगे तो वैसे भी सेफेस्ट फूड हो जाता है। दूसरी बात मैं एक और जो आपसे शेयर करना चाह रहा हूं कि जो अंडा है या फिर आपका जो चिकन है, दिस आर द रिचेस्ट सोर्स ऑफ द प्रोटीन। ये अच्छे सोर्स ऑफ प्रोटीन के, और प्रोटीन जो है हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए मुख्य घटक है। तो यानी कि मैं नहीं कह रहा कि आप ये खाइए इसी से प्रोटीन मिलेगा, प्रोटीन और भी जगह से मिल सकता है। लेकिन अगर आप खाते हैं अंडा या चिकन, अगर आप खाते हैं और सिर्फ इस कारण से आप बंद कर रहे हैं कि भैया मुझे कोरोना वायरस ना हो जाए या कोविड 19 ना हो जाए, तो उस कारण से आप प्लीज बंद मत कीजिए। और इसमें कोई नुकसान नहीं है, आराम से पका के खाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप खाते हैं तो इसकी वजह से रोकिए मत। थैंक यू।